एक गांव में एक किसान अपने खेत में गन्ने उगा रहा था। थोड़ी दूर से एक गाय और एक सांप उसे देख रहे थे। गाय ने सोचा, मैं भी कुछ अच्छा उगाऊं, और उसने अमरूद का पौधा लगाया। सांप ने भी नकल करते हुए केले का पौधा लगा दिया। गाय रोज अपने पौधे को मीठा दूध पिलाती और सांप अपने पौधे पर जहरीला जहर डालता। कुछ दिन बीते। धीरे धीरे गाय के पेड़ पर हरे पत्ते आए और मीठे अमरूद लग गए। लेकिन सांप के पेड़ पर मेहनत के बाद भी कुछ नहीं उगा। तब सीख मिली, जिसके विचार और कर्म अच्छे होते हैं, उसी को अच्छे फल मिलते हैं।